Welcome to another lecture in digital communication. So in this lecture we'll discuss signal space representation of signals, Gram-Schmidt orthogonalization scheme, and numerical example on Gram-Schmidt orthogonalization scheme, similarity measures, and numerical example on digitally modulated signal. And what is the constellation or signal space diagram of a digitally modulated signal? What is gray coding? These points we will discuss. So let us start with the signal space representation. So before starting signal space, I will recap the vector space, certain vector space concept. Suppose this is two-dimensional vector space. Basis vector is I and J. Okay. So suppose this is a point in two-dimensional vector space. So it is 3 J 3. So this is vector. Okay. So this is vector A bar. Okay. This will be 3i plus 3j. Okay. So if I will do the dot product between A and vector I, basis vector I, I will get 3. Because I dot I plus 3 I dot j will be 0. This will give 3. Similarly, if I will I dot j, I will get 3 I dot j plus 3 j dot j. Okay, so this will be 0 and this will be equal to 1. So I will get 0 plus 3, this is 3. This is, if I will do a vector A dot E, I will get the projection of this vector A on basis vector I. Okay, so this is projection, this is 3. Okay, if I will do the dot product between vector A with the basis vector J, I will get the projection of this this vector A bar on the basis vector J. This will be 3. Okay. So in any points in vector space can be in vector space can be written as a linear combination of projection of vector A bar on basis vector J I J plus projection of multiply dot I multiply with basis vector I plus projection of vector A bar on basis vector J multiply with J, any vector, like suppose this is vector A, and similarly we want to develop a signal space representation so that any signal can be written as a projection of
a signal on basis signal into basis signal plus projection of vector space signal on basis another basis function into that multiply that basis function and so on, depending upon is two dimensional signal space here more than two dimensional space. ओके ये हमने बताया था टू डायमेंशनल वेक्टर स्पेस के बारे में. क्या होता कोई भी पॉइंट इस वेक्टर स्पेस में कैन बी रिटन एज ए प्रोजेक्शन ऑफ दैट वेक्टर ऑन द बेसिस वेक्टर इनटू बेसिस वेक्टर हियर बेटिस आई एन जे आर बेसिस वेक्टर प्रोजेक्शन ऑफ द वेक्टर ए बार ऑन द बेसिस जे इनटू जे. दैट्स वाई ये यहाँ पे हमने लिखा था a बार इज इक्वल टू 3i प्लस 3j या समथिंग अदर बेसिस वेक्टर 3i प्लस 4j वी कैन राइट दिस इज 3j बेसिस 3i प्लस 4j. इसी तरह का कॉन्सेप्ट हम डेवलप करना चाहते हैं सिग्नल इसके. सिग्नल हैव कैरेक्टरिस्टिक दैट इज सिमिलर टू द वेक्टर्स सो वी डेवलप ए वेक्टर स्पेस रिप्रेजेंटेशन फॉर सिग्नल वेव फॉर्म्स. ओके सो to develop a signal space concept, consider a set of signal defined in the some interval a and b. You have a set of signal that is defined in interval a and b. So we'll define inner product. Inner product of two complex value signal x1 of t and x2 of t is defined as integration of x1 of t with the conjugate of x2 of t in between a and b, this interval. Okay, or this is notation for inner product x1 of t, this is x2 of t of signal. Vector ka inner product or dot product are the same. Okay, so usi tarah se hum inner product define. Orthogonal signal, jaise ki vector orthogonal hota hai to kya hota hai, dot product should be zero. Isme the signal x1 of t and x2 are orthogonal if their inner product is zero. Okay, norm that is a length similar to the length of vector. Norm of a signal is defined as a vector ka bhi norm hota hai, that is length of vector from origin. Okay, so norm is notation is you have to write signal in between two pair of parallel lines like this. X of t. This is denoting the norm of the vector. Norm of vector will be the square root of inner product of a vector. This is not x1, x2. This is x of t. Inner product of a signal with itself. Square root of inner product of the signal itself with the signal itself. So this is not x1, x2. Okay, this can be written a to b. Square root of this. X of t is a complex, so x of t into conjugate of x of t will equal to स्क्वायर ऑफ एब्सोल्यूट वैल्यू ऑफ एक्स ऑफ टी. ओके ये चीज यहाँ पे लिख सकते हैं. ओके सिमिलरली ए सेट ऑफ ऑर्थो नॉर्मल बेस सिग्नल सपोज ए सेट ऑफ एम सिग्नल एक्स वन ऑफ टी एक्स टू ऑफ टी एंड एक्स एम ऑफ टी आर ऑर्थो नॉर्मल. ऑर्थो नॉर्मल मीन्स इफ दे आर ऑर्थोगोनल टू ईच अदर एंड देयर नॉर्म्स आर ऑल आर यूनिटी. ओके mathematically it like this where I should not equal to j. okay, and also orthonormal signals ki definition ye hai norms should be unity and each signal are orthogonal to each other. okay, a set of linearly independent signal a set of n signal are linearly independent if no signal can be represented as linear combination of remaining signal.
इसका मतलब है कि सपोज एक्स वन ऑफ टी कैन बी नॉट रिटेन लाइक ए टू एक्स टू ऑफ टी प्लस ए थ्री एक्स थ्री ऑफ थ्री एंड सो ऑन. दिस इज ए एम इंटू एक्स एम ऑफ टी. कोई भी सिग्नल, दिस इज जैसे कि एक्स वन ऑफ टी कैन बी नॉट रिटेन लाइक दिस, एक्स टू ऑफ टी ऑल्सो कैन बी नॉट रिटेन ए लीनियर कॉम्बिनेशन ऑफ दिस रिमेनिंग सिग्नल. सो वील कॉल दिस सेट इज ए लीनियरली इंडिपेंडेंट. कि एक सिग्नल को दूसरे सिग्नल के लीनियर कॉम्बिनेशन के रूप में रिप्रेजेंट नहीं किया जा सकता है, तो उसको उस सेट को बोलते हैं सेट ऑफ लीनियरली इंडिपेंडेंट सिग्नल्स. सिग्नल इक्वालिटी वेक्टर की आपको पता है, वेक्टर ए प्लस बी बार नॉर्म शुड बी ऑलवेज नॉर्म ऑफ. ओके, उसी तरीके फॉर एनी टू सिग्नल एक्स वन ऑफ टी इट इज डिफाइंड एज ट्रायंगल इनइक्वालिटी, नॉर्म ऑफ सम ऑफ सिग्नल एक्स वन ऑफ टी प्लस एक्स टू ऑफ टी शुड ऑलवेज लेस देन सम ऑफ नॉर्म ऑफ ईच सिग्नल. ओके, दिस इज ए ट्रायंगल इनइक्वालिटी. ओके, काउची श्वार्ट्ज इनइक्वालिटी फॉर एनी टू सिग्नल एक्स वन ऑफ टी एंड एक्स टू ऑफ टी, Cauchy-Schwarz inequality defined like this: absolute of x1 of t integrating x1 of t with the conjugate of x2 of t in between a to b always less than equal to if you square root of absolute value of integration of square of x1 of t square of absolute value of x1 of t in between a to b into square root of integration of square of absolute value of x2 of t in between a to b. Equality, यहाँ पे equality holds only when x2 of t is a scalar. X2 of t is a c times x1 of t where c is any complex number. Equality जब इस Cauchy-Schwarz inequality में hold होती है जब x2 of t will be equal to is a c times x1 of t. Yeah, either x1 of t is a c times x2 of c. C is a any complex number. Now we'll discuss Gram-Schmidt Schmidt orthogonalization scheme. This scheme, this Gram-Schmidt procedure allow us to construct a set of orthonormal waveforms. Orthonormal waveform क्यों हम बनाना चाहते हैं? We want to a signal space representation. Okay, so Gram-Schmidt orthogonalization scheme help us. Okay, suppose you have a set of finite energy signal xi of t, that number of element in this it is capital M. We wish to construct a set of orthonormal signal waveform fn of t. In this set, number of orthonormal signal waveforms are capital M. Okay, so how I can construct from si of t sets to fn of t set. Okay, isme kya hai, we begin with the first waveform fn of t s1 of t, which is assumed to be energy e1 of have energy e1. So for energy e1 hai, the first orthonormal waveform is simply constructed as f1 of t is a just divide the s1 of t with the square root of e1, where e1 is the energy of s1 of t. Okay, second waveform is constructed
second, this basic orthonormal signal waveform is constructed from S2 of the first. Compute the projection of S2 of t on F1 of t. Okay, so you have to find, suppose this is basis vector F1 of t, this is signal S1 of t. First, I will find the projection of this signal on this basis. Okay, this is denoted like this. This is S2 of t. See, that will calculate the inner product of between basis vector F1 of t with S2 of t. Okay, and in integrations, you have to calculate this. यहाँ पे क्या है, फाइनाइट एनर्जी सिग्नल है, तो आपने जो सेट लिया है सिग्नल स्पेस का ए और बी, दैट इज इक्विवेलेंट टू माइनस इनफिनिटी टू प्लस इनफिनिटी. ओके, सो इनर प्रोडक्ट विल बी दिस, ए इक्वल टू माइनस इनफिनिटी, बी इक्वल टू प्लस इनफिनिटी. अब क्या करेंगे, अब ये जो सी इंटू F1 ऑफ टी यू हैव टू सब्सट्रैक्ट from S2 of t, okay, and then we'll get F2 prime of t, okay, and this waveform is orthogonal to the, but it doesn't have a unit energy. हमको चाहिए orthonormal waveform. Normal means unit and norm should be. So अब क्या करेंगे कि F2 is orthogonal, F2 prime of t is orthogonal. So to make orthonormal, I have to divide this F2 prime of t with the energy of this signal, F2 prime of t. Okay, so we'll calculate energy of this F2 prime of t with the help of this integration. Then second orthonormal waveform is obtained like that. F2 of t is, you have to divide F2 prime of t with the square root of energy E2. E2 is energy of F2 prime of t. Okay, so this gives the second. So in general, orthogonalization of kth signal waveform lead to the Fk of t will be the Fk prime of t divided by square root Ek. Ek is the energy of Fk prime of t. Okay, and Fk prime of t will be the Sk of t minus product of projection with the basis function, all previous basis, Cik into Fi t. आई वेरीज फ्रॉम 1 to k-1. जितने आपने k सिग्नल से पहले जितने बेसिस वेक्टर, कितने बेसिस वेक्टर k सिग्नल से पहले k-1 बेसिस वेक्टर, उनके सारे प्रोजेक्शन कैलकुलेट करने होंगे, उन प्रोजेक्शन को मल्टीप्लाई करना होगा उनके कोरस्पॉन्डिंग बेसिस फंक्शन से, और सम करके sk ऑफ t से सब्ट्रैक्ट करके हम आपको वी कैन ऑब्टेन fk प्राइम ऑफ t. Okay, or these base projections can be called inner product of Fit with Sk of t. Okay, Fek is this energy of Fk prime of t. So thus orthogonalization process continue until all the m signal waveform have been exhausted, or n always less then equal to m orthonormal waveform has been constructed. Or dimension of signal space is equal to capital N. When capital N equal to m means all signal waveform are linearly independent in this set. Adi is set mein sare waveform linearly independent honge, to isme number of basis vector या डायमेंशन शुड बी
dimension n should be equal to m. So now, once we have constructed a set of orthonormal waveform fn of t, we can express this m signal xk of t as a linear combination of orthonormal waveform fn of t like this. N equal s into kn into fn of t, and n vary from 1 to m and sum. Okay, where k for m waveforms come, k is equal to 1, 2, 3 up to m. Okay, the ek is energy. एक चीज हमने बोला था कि आपका f2 prime of t is orthogonal with the f1 of t. This can be shown. Okay. अब inner product minus infinity is plus infinity. S2 of t minus c1 to f1 t. रियल सिग्नल है तो कॉन्जुगेट नहीं ले रहे हैं. सो माइनस इन्फिनिटी प्लस इन्फिनिटी एस टू ऑफ टी इंटू एफ वन ऑफ टी डी टी. ओके, this is f1 of t, square of f1 of t. Okay, ये आपका 1 के बराबर हो जाएगा. Okay, और ये वाला जो टर्म है आपका, आप देखिए, इस इंटीग्रेशन के बराबर है एंड दैट इज इक्वल टू c1 टू. सो आपका रिजल्ट क्या होगा, ये नॉर्मल बेसिस वेक्टर है तो इंटीग्रेटिंग स्क्वायर एनर्जी, इसकी ये एनर्जी या बेसिस वेक्टर f1 ऑफ t तो यूनिट है, ऑर्थोनॉर्मल बेसिस वेक्टर है तो इसका एनर्जी 1 है. सो आई विल गेट फाइनली c12 माइनस c12 दैट विल बी 0. सो इसका इनर प्रोडक्ट f2 प्राइम ऑफ t विद f1 ऑफ प्राइम t इज 0. कैन इजीली शो. अब क्या है कि एनर्जी ई के, दिस इज री एब्सोल्यूट वैल्यू ऑफ एस के ऑफ टी स्क्वायर ऑफ डी टी. एस के ऑफ टी इज रियल तो आपका स्क्वायर जो होगा स्क्वायर एंड एब्सोल्यूट वैल्यू ऑफ एस के ऑफ टी विल बी द स्क्वायर ऑफ एस के ऑफ टी. ओके, अब क्या होगा, इसको इंटीग्रेट करोगे, सब्स्टिट्यूट एस के ऑफ टी इज दिस. अब इसको सॉल्व करोगे, ये जैसे कि ए वन प्लस ए टू प्लस ए एन का स्क्वायर. So we'll get somewhere a1 square, somewhere a1, a2 like this. Okay, a plus a2 square. तो जहां पे a1, a2 होंगे, f1, f2 are orthogonals. So वो वाला टर्म जीरो हो जाएगा और इंटीग्रेशन आपका, और जहां स्क्वायर होगा वहां ऑर्थो नॉर्मल बेसिस वेक्टर है, उसकी एनर्जी वन होगी. तो ये सॉल्व होके फाइनली आपको मिलेगा दिस. ओके, यही स्क्वायर ऑफ दिस, ये मिलेगा. अब दिस विल बी द स्क्वायर ऑफ दिस वेक्टर एस के, स्क्वायर ऑफ नॉर्म ऑफ वेक्टर एस के. एस के बोल्ड लेटर में दिखाया, दिस इज ए सिग्नल वेक्टर.
सिग्नल वेक्टर। जैसे वेक्टर आपने ए, वेक्टर ए लिखा है 3i + 4j, इसका एक रिप्रेजेंटेशन ये भी है 3, 4, ओनली प्रोजेक्शंस। तो दी SK1, SK2, SKM, ये लगाओ आप वेक्टर मीन्स कॉलम वेक्टर, ओके। सो दीज आर प्रोजेक्शंस, कलेक्शन ऑफ प्रोजेक्शन, लाइक 3, 4 इज ए प्रोजेक्शन ऑफ दिस सिग्नल ऑन आई एन जे बेसिस वेक्टर। उसी तरह इसका वेक्टर नोटेशन भी होता है सिग्नल का भी, ओके। दिस इज दिस, सो इक्विवेलेंट एज ए पॉइंट इन एन डायमेंशनल स्पेस विद कोऑर्डिनेट दिस। क्योंकि ये कितने प्रोजेक्शन आप निकाल लेंगे, ये कोफिशिएंट कितने होंगे उस सिग्नल स्पेस की डायमेंशन के बराबर होंगे, ओके। कोई भी उस एन डायमेंशनल स्पेस में सारे जो बेसिस, जितने बेसिस डायमेंशन है उतने बेसिस प्रोजेक्शन निकालने होंगे ईच सिग्नल के लिए, ओके। दिस इज वेक्टर नोटेशन, सिग्नल वेक्टर या वेक्टर नोटेशन ऑफ सिग्नल, वो सिर्फ दिखाता है प्रोजेक्शंस का वेक्टर, ओके। एनर्जी ऑफ kth सिग्नल डिफाइन एज, सो एनर्जी ऑफ kth सिग्नल इन टर्म्स ऑफ स्क्वायर ऑफ नॉर्म, दिस इज स्क्वायर ऑफ लेंथ ऑफ वेक्टर। यदि इस एस बोल्ड में एस सबस्क्रिप्ट के लिखा है कि जो वेक्टर ऑफ द सिग्नल, दिस इज सिग्नल वेक्टर, ओके। और क्या होता है, इसको स्क्वायर ऑफ यूक्लिडियन डिस्टेंस फ्रॉम ओरिजिन टू द पॉइंट एन डायमेंशनल स्पेस। जैसे कि मान लीजिए ये एन डायमेंशनल या थ्री डायमेंशनल स्पेस है, दिस थ्री डायमेंशनल स्पेस f1 of t f2 of t, दिस इज f3 of 3, ओके। तो एस बोल्ड लेटर में कोई भी पॉइंट इस विल बी रिटेन एज x k1 comma s k2 s k3 वेक्टर। कोई भी यहाँ पे पॉइंट होगा सिग्नल skft, इस सिग्नल का इस बेसिस पे भी प्रोजेक्शन निकालना होगा, इस पे भी प्रोजेक्शन निकालना होगा और इस पे भी निकालना होगा, ओके। और इसका एनर्जी क्या होगी, यदि इनका प्रोजेक्शंस पता है, और वो होगा स्क्वायर ऑफ लेंथ ऑफ वेक्टर फ्रॉम ओरिजिन, या अनदर वे स्क्वायर ऑफ यूक्लिडियन डिस्टेंस फ्रॉम द ओरिजिन टू द पॉइंट। ये ओरिजिन से इस पॉइंट की जो यूक्लिडियन डिस्टेंस होगी इन एन डायमेंशनल स्पेस में, दैट इज एनर्जी, स्क्वायर ऑफ यूक्लिडियन डिस्टेंस, ओके। Thus, any signal can be represented geometrically as a point in the signal space spanned by orthonormal basis function. यही बताया कि कोई भी जैसे थ्री डायमेंशनल स्पेस है, इसमें कोई भी पॉइंट रिप्रेजेंट, कोई भी सिग्नल एज ए पॉइंट रिप्रेजेंट किया जा सकता है एज ए पॉइंट इन द सिग्नल स्पेस। ऑर्थो ग्राम श्मिट ऑर्थोनॉर्मलाइजेशन के कुछ की पॉइंट्स हैं कि जो सेट ऑफ ऑर्थोनॉर्मल फंक्शन ऑब्टेन फ्रॉम दिस ग्राम श्मिट ऑर्थोनॉर्मलाइजेशन प्रोसेस आर नॉट यूनिक, यूनिक नहीं है। क्योंकि मान लीजिए हम कौन से फर्स्ट बेसिस वेक्टर का एस वन की जगह एस टू चूज किए तो हमें डिफरेंट सेट मिलेगा, या एस थ्री ऑफ टी जो फर्स्ट बेसिस वेक्टर चूज करके फिर से आप रिमेनिंग वेक्टर का से आपका ऑर्थोनॉर्मल सेट कंस्ट्रक्ट करते हैं तो आपका डिफरेंट सेट ऑफ ऑर्थोनॉर्मल फंक्शन प्राप्त हो, ओके। वेक्टर स्पेस रिप्रेजेंटेशन विल डिपेंड अपॉन द चॉइस ऑफ ऑर्थोनॉर्मल बेसिस। अब सेम सिग्नल का आपने ऑर्थोनॉर्मल बेसिस वेक्टर डिफरेंट आ रहा है आपका, तो उसका वेक्टर रिप्रेजेंटेशन ऑफ सिग्नल विल डिपेंड ऑन द चॉइस ऑफ ऑर्थोनॉर्मल फंक्शन, इट इज ऑब्वियस, ओके। नेवरदलेस वेक्टर एस के
will retain their geometry, geometrical configuration, and their length will be invariant to the choice of orthonormal function. इसका ज्योमेट्रिकल कॉन्फ़िगरेशन और लेंथ आपका बेसिस वेक्टर चेंज होगा, उससे चेंज नहीं होता है सिग्नल का. दिस इज वेरी की इम्पॉर्टेंट पॉइंट. जो वेक्टर रिप्रेजेंटेशन होगा सिग्नल का वो बेसिस पे डिपेंडेंट करेगा, बट ज्योमेट्रिकल कॉन्फ़िगरेशन और लेंथ विल इनवेरिएंट द चॉइस ऑफ ऑर्थोनॉर्मल फंक्शन. यदि आपने डिफरेंशिएट ऑफ ऑर्थोनॉर्मल बेसिस फंक्शन लिया है तो लेंथ ऑफ दिस वेक्टर विल बी द सेम. आपने दूसरे वाले में कोई तीन आ रही है इसकी, मान लीजिए न्यूमेरिकल वैल्यू थ्री है, तो आपने दूसरा सेट ऑफ बेसिस वेक्टर लिया तब भी इसकी लेंथ थ्री ही होगी. ओके, लेट अस टेक ए एग्जांपल एंड कैलकुलेट द सेट ऑफ ऑर्थोनॉर्मल basis orthonormal basis function for a given set and calculate the dimensity of the signal. Consider four waveform. ये चार waveform आपने define किया है, s1 of t, s2 of t, s3 of t, s4 of t, where u is a unit step function denote कर रहा है, unit step function के रूप में. first problem है, determine a set of orthonormal function for the signal by using Gram-Schmidt orthonormalization starting with S1 of t and going in sequence. मैंने mention किया S1 of t को start करना है क्योंकि आप free हो, कोई भी चुए S2 of t से start कर सकते हो और S1, S3 और 4 remaining signal के लिए के through जा सकते हो, तो आपका basis जिस orthonormal set जो होगा वो अलग आएगा. आप कर सकते हैं अपने मन से. मैं S1 से स्टार्ट, मैं जो क्वेश्चन में लिखा रहा है कि S1 से स्टार्ट करना, तो आपको S1 से स्टार्ट, क्योंकि आप बहुत सारे चार बेसिस वेक्टर बन सकते हैं, चार सिग्नल है, तो S1 या S4 फ्रॉम S1 टू S4 में कोई भी सिग्नल स्टार्टिंग पॉइंट हो सकता है, फर्स्ट बेसिस वेक्टर हो सकता है, इसलिए चार सेट बन सकते हैं, पॉसिबिलिटी है. देन डिटरमाइन डायमेंसिटी ऑफ द सिग्नल. डायमेंसिटी ऑफ सिग्नल इज द नंबर ऑफ basis vectors. Okay, suppose S1, S2, S3 of t, first isko plot kar lo. Okay, due to ut minus 1 this rectangle aayega, this type shape aayega, ut minus 2 minus ut minus 3, to 2 aur 3 ke beech mein hoga, height 1 hogi. Okay, isi tarah S2 of t, first ut minus 1 minus ut minus 2, तो 1 और 2 के बीच में 1, इसी तरह 3 and 4 के बीच में 1, okay, इसी तरह S3 of t plot कर लीजिए, integration में limit decide करने में, between 1 and 3 के बीच में 1 होगा, remaining place 0 होगा, इसी तरह आपने इसको plot कर लेना है, इसको ऐसे write कर सकते हो, ut minus 1 minus ut minus 2 minus ut minus 3 minus ut minus 4. इसके कारण आपका 1 और 2 के बीच में 1 होगा, इसके कारण 3 और 4 के बीच में due to minus 1 this will be minus 1. तो इस तरह का वेव फॉर्म आएगा. ओके, सो लेट अस स्टार्ट विद द ग्राम Schmidt orthonormalization starting with S1 and going in sequence. Okay. In general, orthogonalization of kth function is defined. Fk of t is Fk prime of t divided by square root of energy of Fk prime. Okay. Ek is the energy of energy of Fk prime of t. Okay, or energy of Fk of t will be unity, क्योंकि ये orthonormal है. Okay, so Fk prime of t, Sk minus सारे जो previous
के से पहले के माइनस वन बेसिस फंक्शन जनरेट हो गए होंगे, केथ सिग्नल पे जाके हम जनरलाइज एक्सप्रेशन लिखे हैं। सो इसका प्रोडक्ट निकाल के सारे के माइनस वन का सब्ट्रैक्ट कर दें एस के ऑफ टी से। ओके, दिस इज इनर प्रोडक्ट, दिस इज प्रोजेक्शन ऑफ एक्स के ऑफ टी इंटू एफ वन ऑफ टी, और इंटीग्रेशन में आपको ये सॉल्व करना होगा। तो लेट अस स्टार्ट विद द ई के इज द एनर्जी ऑफ दिस एफ के ऑफ टी इनिशियलाइजेशन। एफ वन ऑफ टी इक्वल टू एस वन ऑफ टी, तो आपका एफ वन प्राइम ऑफ टी विल बी, क्योंकि आपने जब के वन होता है, जब के वन होगा तो ये टर्म, ये समेशन डिसअपियर हो जाएगा। फॉर के इक्वल टू वन, सो आई इक्वल टू वन टू जीरो ऐसा होता ही नहीं। सो इस केस में एफ वन प्राइम ऑफ टी विल गिव द एस वन ऑफ टी। ओके, इट इज ऑब्वियस। डिटरमाइन द फर्स्ट बेसिस वेक्टर, कैलकुलेट द एनर्जी ऑफ दिस एस वन ऑफ टी, दैट इज टू। एनर्जी आप इजीली कैलकुलेट कर सकते हो, इसकी एनर्जी क्या होगी, जीरो से वन के बीच में वन है, स्क्वायर कर दो, फिर दूसरी इंटीग्रेशन ले, दूसरा इंटीग्रेशन सम, इस वन टू और थ्री के बीच में वन है तो स्क्वायर करोगे, वन का वन होगा और आप एनर्जी निकालोगे टोटल इसकी एस वन ऑफ टी की टू होगी। टू गेट द एफ वन ऑफ टी आई हैव टू डिवाइड एस वन ऑफ टी विद स्क्वायर रूट ऑफ टू, डिटरमाइन, ये हो गया एफ वन ऑफ टी। लेट अस प्लॉट दिस बेसिस वेक्टर एफ वन ऑफ टी, दिस इज बेसिस वेक्टर। ओके, अब क्या है कि दूसरा सिग्नल लेंगे, सीक्वेंस में जाना है तो एस टू चूज करेंगे। तो आई हैव टू फर्स्ट कैलकुलेट द इनर प्रोडक्ट प्रोजेक्शन ऑफ दिस एस टू ऑफ टी ऑन एफ वन ऑफ टी बाय दिस। आप देखोगे कि एस टू ऑफ टी जैसे कि जीरो से एक बीच में ये जीरो है, वन से टू के बीच में ये वन है लेकिन ये जीरो है, रिजल्ट विल बी मल्टीप्लिकेशन रिजल्ट जीरो होगा। दो और तीन के बीच में ये जीरो है, ये नॉन जीरो है लेकिन मल्टीप्लिकेशन का प्रोडक्ट जीरो होगा। इसी तरह फाइन थ्री और फोर के बीच में जिस आपका जो एफ वन ऑफ टी है इसी तरीके का है ना, दिस इज एफ वन ऑफ टी ओनली वन बाई स्क्वायर रूट वन टू एंड थ्री। तो दिस सी वन ऑफ टी विल बी इंटीग्रेशन फ्रॉम दिस एस टू ऑफ टी विद एफ वन ऑफ टी, आप इजीली देख सकते हैं जीरो हो जाएगा। ओके, देन आई हैव टू, क्योंकि अभी तक एक ही बेसिस वेक्टर है तो आई विल मल्टीप्लाई दिस प्रोजेक्शन विद द बेसिस वेक्टर एंड सब्ट्रैक्ट विद द एस टू ऑफ टी, क्योंकि सी टू ऑफ टू इज जीरो है तो ये आपका ये जीरो हो जाएगा। देन आई विल गेट एफ टू प्राइम ऑफ टी एस टू ऑफ टी। ओके, अब देन आई हैव टू कैलकुलेट ई टू ऑफ टी मीन्स एनर्जी ऑफ एफ टू प्राइम ऑफ टी, दैट इज इक्वल, क्योंकि एफ टू प्राइम टी इज इक्वल टू एस टू ऑफ टी, सो वट इज द एनर्जी ऑफ एस टू ऑफ टी, दैट विल बी टू, कैलकुलेट कर लोगे। और देन एफ टू ऑफ टी इज एफ टू प्राइम ऑफ टी डिवाइडेड बाई एनर्जी ऑफ ई के, आई विल गेट दिस वन। और इसको प्लॉट कर लेंगे ऐसे आपको मिलेगा। सिमिलरली थर्ड बेसिस फंक्शन के लिए कैलकुलेशन करना होगा। सो थर्ड सिग्नल का एफ वन पे प्रोजेक्शन और थर्ड सिग्नल का एफ टू पे प्रोजेक्शन कैलकुलेट करना होगा। एंड देन आई हैव टू सब्ट्रैक्ट फ्रॉम एस टू ऑफ थ्री, एंड देन एफ टू एफ थ्री ऑफ प्राइम, ये देखोगे आपको सॉल्व होके इसकी एनर्जी वन आती है। ओके, सो एफ थ्री ऑफ टी विल बी एफ थ्री प्राइम ऑफ टी। ओके, तो इस तरीके का एक भी फॉर्म आएगा। डिटरमाइन द फोर्थ बेसिस वेक्टर, फोर्थ बेसिस वेक्टर डिटरमाइन करने के लिए फोर्थ सिग्नल का फर्स्ट बेसिस वेक्टर सिग्नल पे
सेकेंड बेसिस सिग्नल पे और थर्ड बेसिस सिग्नल प्रोजेक्शन पहले कैलकुलेट करना होगा, और उसके बाद आपको ये सब्सट्रेट करने के लिए करना होगा फ्रॉम एस फोर ऑफ टी, ओके आपका ये आएगा, और एफ टू इसकी भी एनर्जी निकालोगे वन आएगा, ओके सो एफ फोर ऑफ एस F4 of T will be the F4 prime of T के बराबर हो जाएगा क्योंकि एनर्जी है. So we obtain the set of orthonormal function like this. Okay, चार नंबर है, डायमेंसिटी ऑफ द सिग्नल स्पेस या सिग्नल, नंबर ऑफ बेसिस फंक्शन इन द obtained सेट कितने हैं, चार, एक दो तीन चार, सिक्स फोर.